भारतीय जनता पार्टी सरकार 2018 থেকে দ্বিতীয় বার সরকার এসেছে এবং কমিউনিস্ট থেকে মুক্ত হওয়ার পর আমাকে দায়িত্ব দেওয়ার পর আমি নিষ্ঠার সঙ্গে কাজ করার চেষ্টা করেছি ত্রিপুরার মানুষ তার সাক্ষী আর এই সরকার সর্বতোভাবে ত্রিপুরা মানুষের উন্নয়নের সরকার আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বকে বিশ্বাস করি এবং ওনার নেতৃত্বে আমি কাজ করব আমাকে যে যে দায়িত্বগুলি দেওয়া হয়েছে সেগুলো নিষ্ঠার সঙ্গে আমি কাজ করি আগেও করব কিন্তু সময়ে সময়ে যেগুলি আমি মাঝে মাঝে দেখি যে আমাদের পার্টি একটা ডিসিপ্লিন পার্টি সংগঠিত পার্টি তো বাইরে থেকে কিছু কিছু লোক ইন্টারফেরেন্স হয় আর সেই বিষয়ে আমি অবগত করিয়েছি পার্টি আমরাই চালাবো মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে নাড্ডাজির নেতৃত্বে এবং সংগঠন এবং সরকার সঠিক দিশাতে কাজ করব এইভাবে মাঝে মাঝে যে বাইরে থেকে ইন্টারনাল তার বিষয়ে অবগত আমি করিয়েছি নিশ্চিত ভারতীয় জনতা পার্টি এক নিষ্ঠাবান পার্টি পার্টি উইথ ডিফারেন্সেস আর সেই দিশাতে নিশ্চিত আমরা সবাই মিলে কাজ করব আর আমার পূর্ণ বিশ্বাস মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির উপর ওনার আশীর্বাদ এবং ওনার স্নেহে কাজ করার সুযোগ পেয়েছি পার্টিতে এবং যেখানে যখন যেই দায়িত্ব ওনার কাজ করার আগেও দেবেন আমি সেই দায়িত্বে কাজ করব ওনার ওনার মার্গদর্শনে কাজ করব ধন্যবাদ इसके देखिए ये डिटेल्स आप लोगों को भी समझ में आता है मैं इतना ही आपको बोलूँगा आप लोग भी त्रिपुरा के ही हो तो ये सब समझ में आते हैं क्या कौन करता है कैसे करता है क्यों करता है तो इससे पार्टी के संगठन की नुकसान होती है और संगठन सर्वोपरि है मैं कोई ब्यूरोक्रेट नहीं ऑफिसर नहीं हूँ IAS ऑफिसर नहीं हूँ IPS ऑफिसर नहीं हूँ मैं कार्यकर्ता हूँ तो पार्टी के हित में काम करना पार्टी के साथ काम करना हमारा दायित्व है और जब इस तरीके से इंटरफेरेंस होता है और उसको बताना और उसको सही जगह पे रखना ये मेरा कर्तव्य है मुझे ये रखने का मौका मिलता है और आगे भी मौका मिलेगा और संगठन को शक्तिशाली करना और सरकार को शक्तिशाली करना ये मेरा काम है मैं इस ढंग से काम करूँगा किसको आपने बताया इंटरफेरेंस देखिए इसके इसके बारे में मैंने आपको बता नहीं पाऊंगा मेरे जो नेतृत्व है मैंने निश्चित इनको अवगत कराया है और मैं निष्ठा से काम करूंगा और संगठन के हित में जो जो करना मैं जरूर करूंगा सर जो आपने लीडरशिप को बताया बोले आप प्राइम मिनिस्टर मोदी जी की बात की है गृह मंत्री अमित शाह जी की बात की है क्या उन दोनों को आपने इम्प्रेस किया इस सिचुएशन के बारे में नहीं देखिए ये इस विषय में हमारे पार्टी के पार्टी प्रेसिडेंट है और नड्डा जी है और सर्वो बृहत नेतृत्व मोदी जी है स्वाभाविक है मोदी जी के नेतृत्व काम करते हैं हमारे इतने बड़े नेतृत्व पूरे दुनिया में किसी पार्टी के पास नहीं है मैं गर्व करता हूँ और निश्चित मैंने आपको जितना बताया वो ठीक बताया है आगे इसका सही आकलन निश्चित मिले सर नेतृत्व से क्या क्या बोला क्या इसके बारे में कुछ इंडिकेशन दिया गया इस बारे में कैसे नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है वो तो ऐसे ही मेरा जो पार्टी के संगठन में हित में जो जो काम करने चाहिए मुझे वो सब काम दिखता है तो मैं वो काम करना चाहता हूँ सबको लेके ये मेरा সামহিক নেতৃত্বে কাজ করতে হয় আর সেটাই ভারতীয় জনতা পার্টির মূল বিচার তো সেখান থেকে কি মূল সমস্যা সূত্রপাত বলে ধারণা করা যায় এই যে রদবদল দেখো
कोई समस्या ऐसा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी एक परिवार और परिवार नाते हमें काज करी। हमें एक कथा अपना बोलो, हमें माननीय प्रधानमंत्री नेतृत्व काज करब, जेटा एक बार बोल अनुप्रवेशकारी अनुप्रवेश मानसिकता वो इस संगठन को समय है ना और सेटार प्रति सचेष्ट निश्चित हमें थकब अन्न दूर थका उचित। স্যার আগামীকাল স্টেট এক্সিকিউটিভ মিটিং যতটুক চান, ওই মিটিংয়ে কি সব এই বিষয়গুলো আলোচনা করা হবে বা তোলা হবে? না, এই বিষয়ে কাউন্সিল অফ কথা হতে। স্যার আপনি কি মনে করেন আপনাকে দলের কাছে ছোট করার কোনো একটা ষড়যন্ত্র চলছে? দলের কাছে ষড়যন্ত্র, দল কোনো ব্যক্তির কাছে থাকে না, দল তো দলের কাছে থাকে। আমার দলের সর্ববৃহৎ নেতৃত্ব মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদী, মোদীজির নেতৃত্বে নিষ্ঠার সঙ্গে আমি কাজ করি। বর্তমান রাজনীতিবিদদের সঙ্গে কি কোথাও মনোমালিন্য হচ্ছে আপনার বা মতবিরোধ? এখানে রাজনীতিবিদ তো যারাই কাজ করে সবাই আমার সঙ্গে কাজ করেছে, তো অন্য জায়গা থেকে আসেনি, সেটা আমার সঙ্গে কাজ করে। আমি স্টেট প্রেসিডেন্ট ছিলাম, আমার সঙ্গে এরা সবাই পার্টিতে 80% আমার সঙ্গে পার্টিতে এসে, তো তাদেরও বাবা বোঝা উচিত, আমি যতটা বুঝি এদেরও বোঝা উচিত যে সংগঠন কিভাবে কাজ করতে। आपके काम में दिक्कत हो रहा है क्या, इसी के कारण से संगठन दुर्बल हो रहा है क्या? देखो, संगठन के शक्तिशाली करा हमारे दायित्व, एवं तार मध्ये जदि एई धरनेर कोनो देखा जाए सेई विषये राखते हय और सेटा आमि संगठने राखि, संगठने बोलबो। अभी सब मिलके उसको शक्तिशाली करेंगे, क्योंकि सामने लोकसभा है और माननीय प्रधानमंत्री नेतृत्व की तीसरी बार सरकार निश्चित आना है, और त्रिपुरा से पिछली बार हमने 2 लोकसभा सीट दिया है माननीय प्रधानमंत्री जी को मजबूत करने के लिए, इस बार भी हम 2 सीट देंगे।